एक्चुअली यहाँ के लोगों से बात करते हैं इस बाय इलेक्शन के बारे में। तो आंटी आपको क्या लगता है, आप किसको वोट देंगे? हमें इसे देते हैं सीरियल नंबर 1 के JDS को देते हैं। क्यों क्यों अच्छा काम, ऐसा अच्छा काम कर को ही मनो और गरीब के वास्ते साथ देखो ही, आपसे इधर बहुत अच्छा काम उनका कर को देते हैं। पहले थे पहले MLA थे, उनके लेडीज ही उनके खड़को ही उनको जिताना, हमें उनको जिताना, हमें उनको सपोर्ट करना, हमें उनको लाना, हमें लेडीज को लेडीज हमें बहुत उनको ले ले आना, उनको जिताना, अच्छा काम कर को ही पानी ले ले कहीं उर्दू स्कूल का काम कर को। अभी इसलिए अभी JDS को चुनना है, चुन के कुछ काम अपना करवा लेने का है। ये गरीब लोगों का जितना भी मकान है, पूरी उम्मीद है कि अगर JDS आएगी तो आप करेगा 99% कुमार स्वामी करके दिएगा। देवेगौड़ा कुमार स्वामी जितना भी JDS का लीडर है वो पैसे खाने वाला नहीं है, ये कांग्रेस वाला पूरा पैसा खाने वाला और कुछ ऐसा ही चूतिया बनाने का काम है। उनसे कुछ फायदा नहीं, किसी को कुछ फायदा नहीं, ये स्लो फैजन है और BJP फास्ट फैजन है। ಹೇಳಿ ಸರ್, ಎಲೆಕ್ಷನ್ ವ್ಯೂ ಬಗ್ಗೆ ನಿಮ್ಗೇನು ಅನಿಸ್ತಾ ಇದೆ? ಈಗ ಇಲ್ಲಿ ಮೊದಲಿಂದಲೂ ಕೂಡ ಸಾಂಪ್ರದಾಯಿಕವಾಗಿ ಈ ಕ್ಷೇತ್ರ ಜಾತ್ಯತೀತ ಜನತಾ ದಳ, ಅದಕ್ಕೆ ಮುಂಚೆ ಜನತಾ ದಳ, ಅದಕ್ಕೆ ಮುಂಚೆ ಜನತಾ ಪಕ್ಷ, ಹೀಗೆ ಮೊದಲಿಂದಲೂ ಕೂಡ ಜನತಾ ಪರಿವಾರದ ಸ್ಟ್ರಾಂಗ್ ಹೋಲ್ಡ್ ಆಗಿರುವಂಥದ್ದು. ಈಗಲೂ ಕೂಡ ನಾವು ಈ ಸೀಟು ನಮ್ಮ ಸೀಟು, ಹಾಗಾಗಿ ಇಲ್ಲಿ ಜನ ಮೂಲತಃ ಒಂದು ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಮತ್ತು BJP ರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಪಕ್ಷಗಳಿಗಿಂತ ಹೆಚ್ಚಿಗೆ ಒಂದು ರೀಜನಲ್ ಪಾರ್ಟಿಗೆ ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಬಂದಿರುವಂಥವ್ರು. ಎರಡನೇದು ಈ ಬಾರಿ ಒಂದು ಅನುಕಂಪನೂ ಇದೆ. ಈಗ ಅವರು ತುಂಬ ಒಳ್ಳೆ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ್ದ ತೀರ್ಕೊಂಡ ನಮ್ಮ ಸತ್ಯನಾರಾಯಣ, ಹಿ ವಾಸ್ ಎಕ್ಸ್ ಮಿನಿಸ್ಟರ್, ಹಿ ವಾಸ್ ದಿ ಮಿನಿಸ್ಟರ್ ಇನ್ ಚಾರ್ಜ್ ಆಫ್ ತುಮಕೂರು ಡಿಸ್ಟ್ರಿಕ್ಟ್. ಹಿ ವುಡ್ ಹ್ಯಾವ್ ಮಿಂಟೆಡ್ ಮನಿ ಲೈಕ್ ಎನಿಥಿಂಗ್. ಅಂಥದ್ರೂ ಕೂಡ ವೆರಿ ಸಿಂಪಲ್, ವೆರಿ ಪೀಪಲ್ ಫ್ರೆಂಡ್ಲಿ, ಹಾಗೆ ಭಾಳ ಜನಗಳೇ ದುಡ್ಡು ಹಾಕ್ಕೊಂಡು ಎಲೆಕ್ಷನ್ ಮಾಡೋರು. ಮೂರನೇ ಪಾಯಿಂಟ್ ಅಂದರೆ ಇಲ್ಲಿ ಇದರೊಳಗಡೆಯಲ್ಲಿ ಬಹಳ ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ನವರು ಇದುವರೆಗೂ ಕೂಡ ಎಲ್ಲೋ ಒಂದು ಕಡೆಯಲ್ಲಿ ಮುಸಲ್ಮಾನ್ ಓಟ್ಗಳು ಬರ್ತವೆ ಅನ್ನೋ ಥರದಲ್ಲಿದ್ದರು. ಬಟ್ ನಾವು ಮುಸ್ಲಿಮ್ಸ್ ಪರ್ಟಿಕ್ಯುಲರ್ಲಿ ಯೂತ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಎಜುಕೇಟೆಡ್ ಮುಸ್ಲಿಮ್ಸ್ ದೇ ಹ್ಯಾವ್ ಅಂಡರ್ಸ್ಟುಡ್ ದಿ ಡ್ಯುಯಲ್ ನೇಚರ್ ಆಫ್ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್. ಅವರು ಒಂದು ರೀತಿ ಒಳಗಡೆ ಒಂದು ಪ್ರಿನ್ಸಿಪಲ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಇಲ್ಲ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಪಾರ್ಟಿಗೆ. ನಾವು ವಿ ಅಪೋಸ್ BJP, ವಿ ಸ್ಟ್ರಾಂಗ್ಲಿ ಅಪೋಸ್ BJP ಅಂತ ಹೇಳೋ ಧೈರ್ಯ ಈವನ್ ರಾಜೀವ್ ಗಾಂಧಿಗೂ ಇಲ್ಲ, ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ಗೂ ಇಲ್ಲ. ಅವ್ರು ಹೇಗೆ ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾರೆ ಅಂದರೆ ಎರಡೂ ಕಡೆ ದೋಣಿನಲ್ಲಿ ಕಾಲಿಟ್ಕೊಂಡು ಅಡ್ಜಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ದಾರೆ. ಸಾಫ್ಟ್ ಪೆಡ್ಲಿಂಗು, ಎಲ್ಲೋ ಒಂದು ಕಡೆಯಲ್ಲಿ ಸಾಫ್ಟ್ ಹಿಂದುತ್ವ ಅಂತಲೂ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಇಲ್ಲ, ಇನ್ನೂ ಒಂದು ವಿಷಯ ಕೇಳಿ ಬರ್ತಾ ಇದೆ, ನೀವು JDS ವೋಟ್ ಹಾಕಿದ್ರೆ ಇದು ಡೈರೆಕ್ಟ್ BJP ಹೋಗುತ್ತೆ ಅಂತ. ಇಲ್ಲ, ಈಗ ಸ್ಲೋಗನ್ ಹೇಳಿ ಹೇಳಿ ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯನವ್ರದ್ದು ಅದು ಭಾಳ ಡೆಡ್ ಸ್ಲೋಗನ್ನು, ಭಾಳ ಹಳೆಯ ಸ್ಲೋಗನ್ನು. ಎಲ್ಲೋ ಒಂದು ಸಲ ಕ್ಲಿಕ್ ಆಗಿಬಿಡ್ತು ಮೊನ್ನೆ 2018 ನಾನು ಸೋತೆ ಆ ಒಂದು ಸ್ಲೋಗನ್ನಿಂದ. ಮುಸಲ್ಮಾನರಿಗೆಲ್ಲ ಓ ನೀವು ಓಟ್ ಹಾಕ್ಬಿಟ್ರೆ, JDS ಓಟ್ ಹಾಕ್ಬಿಟ್ರೆ BJP ಹಾಕ್ದಂಗೆ ಅದು ಬಿ ಟೀಮು ಹಾಗೆ ಹೀಗೆ ಅಂತ ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯನವರು ಒಂದು ಗಿಮಿಕ್ ಮಾಡಿ ಒಂದಿಷ್ಟು ಓಟ್ ತಗೊಂಡ್ರು. ಆದರೆ ಈಗ ಮುಸ್ಲಿಮ್ಸ್ ಹ್ಯಾವ್ ಅಂಡರ್ಸ್ಟುಡ್ ಎವ್ರಿವೇರ್, ನಾಟ್ ಓನ್ಲಿ ಇನ್ ಸಿರಾ, ಎವ್ರಿವೇರ್ ದೇ ಹ್ಯಾವ್ ಅಂಡರ್ಸ್ಟುಡ್ ಇದು ಬರೀ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ನವರು ನಮ್ಮ ಓಟ್ ಕಿತ್ಕೊಳ್ಳೋಕ್ಕೆ ಪ್ಲ್ಯಾನ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ರಿಯಲಿ ದೇವೇಗೌಡ ಸೆಕ್ಯುಲಾರಿಟಿ ಕ್ಯಾನ್ ನಾಟ್ ಬಿ ಕಂಪೇರ್ಡ್ ವಿತ್ ಎನಿವನ್. ದೇವೇಗೌಡರಿಗಿರುವಂಥ ಕಮಿಟ್ಮೆಂಟು ಮುಸ್ಲಿಮರ ಬಗ್ಗೆ ಅದನ್ನು ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯನ ಹತ್ರ ನಾವು ಎಕ್ಸ್ಪೆಕ್ಟ್ ಮಾಡೋಕ್ಕಾಗಲ್ಲ ಅಂತ ಮುಸಲ್ಮಾನರಿಗೆ ಗೊತ್ತಾಗಿದೆ. ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಪಾರ್ಟಿಗೆ ಭೀ ಬಹುತ್ ಸಾರಿ ಮೈನಾರಿಟಿ ಲೀಡರ್ಸ್ ಆಯ್ ಥೆ ಔರ್ ಯೇ ವಾಲಾ ಜೋ ರಿಸ್ಟ್ರಿಕ್ಷನ್ ಹೈ ಕಿ ಮುಸ್ಲಿಮ್ಸ್ ಕ್ಯಾಂಪೇನಿಂಗ್ ಕೆ ದೌರಾನ್ ನಹೀ ರಹ ಸಕ್ತಿ ತೋ ಉನ್ಕೆ ಲಿಯೆ ಇಂಪ್ಲಿಮೆಂಟೆಡ್ ನಹೀ ಥಾ. के जो मुस्लिम लीडर्स हैं वो पिछले 50 साल या 70 साल से सिर्फ झूठे दिलासे देते आए हैं. अब कर्नाटक के ऐसे नौटंकी मुस्लिम लीडर्स कांग्रेस के हैं, सिर्फ आके नौटंकी करके जाते हैं यहाँ पे. अब इलेक्शन का माहौल है, आएंगे दो दिन बैठेंगे, नौटंकी करेंगे, बंदर का नाच नचाएंगे, मुसलमानों को जैसे इमरान पाशा ने कहा कि चॉकलेट देंगे वैसे टॉफ़ी देके मुसलमानों को. ये मुस्लिम लीडर्स, कांग्रेस के मुस्लिम लीडर्स अपने आप को मुस्लिम लीडर्स बोलते हैं, वो लीडर भी नहीं है. क्योंकि सत्यनारायण जो यहाँ पे जो कैंडिडेट हमारे MLA थे यहाँ पे, उनकी उनकी मौत के बाद, उनके इंतकाल के बाद उनके उनके बीवी को आलिया को टिकट दिया गया है. और औरतों के अंदर जितने भी बुज़ुर्ग हैं, क्योंकि उन्होंने जो एक्सपीरियंस किया है ये कांग्रेस के साथ, कांग्रेस कैंडिडेट के साथ और कांग्रेस के लीडरों के साथ, मुस्लिम लीडर जो आप पूछ रहे हैं नौटंकी लीडर्स हैं.
तो जितना भी हमने सुना है आप लोग मुस्लिम कम्युनिटी के ऊपर ज्यादा फोकस कर रहे हैं, दूसरी कम्युनिटी के क्या जो सिरा में? देखिए, हर पॉलिटिकल पार्टी का एक एक विंग होता है, जो भी कम्युनिटी SC ST कम्युनिटी विंग होता है, यूथ विंग होता है, महिला विंग होती है, माइनॉरिटी विंग होती है, सो हर विंग के लोग काम कर रहे हैं। हम लोग जो माइनॉरिटी के लोग हैं, हमारे माइनॉरिटी का काम कर रहे हैं और माइनॉरिटी के वार्ड्स के अंदर हम माइनॉरिटी के लोगों के बीच में जाके समझा रहे हैं उनको कि क्या सही है क्या बुरा है। एक मुसलमान को आप बिना टोपी के, बिना दाढ़ी के आप मेरे पास आओ, बिना बुरखे के औरतों को कहता है, तो वैसी पार्टी जो अनपार्लियामेंट्री वर्ड यूज़ करें, डिफेमी वर्ड यूज़ करते हैं और खुले आम बोलती है। तो आप JDS पार्टी के सारे लोग बहुत श्योर है कि सिरा इलेक्शंस में JDS ही आएगी? 100%। सबसे पहले ये मालूम होना चाहिए, जो जो यहाँ MLA रिप्रेजेंट करते थे सिरा को, सिरा कॉन्स्टिट्यूएंसी में, वो खुद JDS MLA थे। JDS के MLA को सिरा के लोगों ने चुनकर उन पर भरोसा किया था और वो भरोसे के मुताबिक काम भी कर रहे थे। दूसरी बात ये है कि जिस तरह सत्यनारायण काम कराने की कोशिश कर रहे थे, उसी वक्त थोड़े सा अरसा जो हमारे चीफ मिनिस्टर HD कुमार स्वामी को मिला था, उस वक्त में गरीबों के लिए उन्होंने क्या किया था, एक बहुत बड़ा काम, वो भूलना नहीं चाहिए। सारे गरीब जो कहीं ब्याज को जेवर रख के पैसे लिए रहते हैं, उनका कर्जा नहीं देना बोल के कानून बनाया, कानून पास किया और विडो पेंशन भी जारी किया। सर, इलेक्शंस के टाइम पे बहुत सारे लोग बहुत सारे दावे करते हैं कि हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, हमको क्या अश्योरिटी मिलेगी कि ये सारे जो भी आप दावे कर रहे हैं पूरे होंगे? देखिए, अब तक 70 साल से कांग्रेस को देख चुके हैं और ये 6 साल से BJP को भी देख चुके हैं। BJP ने क्या किया है, आज हमारा हिंदुस्तान बांग्लादेश बर्मा से भी गरीब हो चुका है, यानी GDP सारी गिर चुकी है। जनता दल यानी सेक्युलर पार्टी, जहाँ जहाँ भी जो रीजनल पार्टी है, जैसे कि आप तेलंगाना देखो, आंध्रा देखो, हर जगह भी लोगों को हर काम आसानी से हुआ जा रहा है। इससे पहले HD देवेगौड़ा जी जब प्राइम मिनिस्टर हुए थे, वो रीजनल पार्टी है यानी जनता दल, वहाँ से, तो उन्होंने ये मुसलमानों के लिए 4% रिजर्वेशन, महिलाएं के लिए 33% रिजर्वेशन, और जो माइनॉरिटी डेवलपमेंट कॉरपोरेशन भी HD देवेगौड़ा जी ने ही बनाया है उन्हीं के क़ियादत में। इसी तरीके से HD कुमारन्ना जो हैं, ये गरीबों को जो 10-10 हज़ार यानी बड़ा बड़ा बंधु बोल के छोटे छोटे बिजनेस करने वाले बहुत मुश्किल में थे, उनको 10-10 हज़ार रुपये की मदद करने के लिए वो बदवारा बंधु बोल के काम किए थे। जितना भी डेवलपमेंट, चाहे नीरावरी के लिए हो या रैयतों के लिए हो या गरीबों के लिए हो या बेवाओं के लिए हो, किसी के भी लिए हो, यानी सेक्युलर सबके लिए, सर जात के लिए, सिर्फ HD देवेगौड़ा जी की क़ियादत में ही काम हुआ है। खबर आई है कि जो भी JDS को वोट डालेगा तो वो सीधा BJP को जाएगा। नहीं, ये देखो, ये कांग्रेस वालों की चाल है। हर इलेक्शन में कांग्रेस वाले बस यही बोलते हैं, ये BJP को चला जाएगा, ये BJP वाले में मिल जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। अभी देखो, सेंट्रल में ऑलरेडी BJP है, स्टेट में BJP है, टुमकुर में BJP है, इधर चिकनाकनली सिरा के बहुत करीब उधर भी BJP है, यहाँ भी BJP है, तो कुछ नहीं होता। लेकिन BJP नहीं आएगी, ये सिर्फ मुसलमानों को भड़काने के लिए कांग्रेस वाले बोल रहे हैं कि BJP को जाएंगे, अगर को ऐसा कुछ नहीं है। हमारे साहब सत्यनारायण साहब जो थे, उनको भी ऑफर आ चुका था, 20 करोड़, 30 करोड़, 50 करोड़ BJP वालों ने ऑफर दिया था, फिर भी वो ऑफर, वो 50 करोड़ भी नहीं लिए, BJP में भी जाके जम नहीं हुआ। वो सेकुलर पार्टी के हैं, सेकुलर आदमी हैं, सेकुलर लीडर हैं। सर, आप लोकल लीडर होते हुए जब MLA की फौत हुई थी, तो उसके बाद आपकी क्या एक्टिविटीज थी? एक्टिविटीज पहले जैसी थी, उससे उसकी रफ्तार और बढ़ गई थी। जैसे कि वो सोशल वर्कर काम कराना, किसी को आधार कार्ड दिलाना, रेशन कार्ड दिलाना, इनकम सर्टिफिकेट दिलाना, उनके घरों का कुछ खाता हुआ तो खाता बना के देना, ये सब अपने अपने वार्डों में अपने अपने जो जो कार्यकर्ता हैं वो सब अपने ही इसमें बनाए रखे थे, बहुत फास्ट रखे थे। क्या बोलते हैं उसको, जो प्रजा है ना, पब्लिक, उनको कभी साफ की कमी होने महसूस नहीं दिया, ऐसे ही बरकरार रखे थे। आपकी आवाज़ की जरिए से मैं सारे आदमियों को यह पैगाम देना चाहता हूँ कि उन्हीं के पत्नी खुड़े हुए, जो सत्यनारायण साहब का इंतकाल हो गया है, उन्हीं के घर को वोट दे के, जो 5 साल 2.5 साल पहले 5 साल के वास्ते आशीर्वाद दिया था वोटर्स ने, मैं वही आशीर्वाद इस बार भी उनसे मांगना चाहूँगा। हर पॉलिटिकल पार्टी के साथ उनके लीडर्स उनके साथ घूमते हैं, तो आपको क्या अश्योरेंस है कि JDS ही आएगी? हमको बहुत भरोसा है कि JDS आएगी, इसलिए कि हमारे पूरे लीडर आपको बताए कि
कि कांग्रेस में जितने भी माइनॉरिटी लीडर है वो पूरे एक कांग्रेस के नुमाइंदे बन के काम कर रहे हैं, हमारे कौम के लिए नहीं काम कर रहे हैं। ये मैं आपके ज़रिए से हमारे जितने भी माइनॉरिटी लीडर्स हैं कांग्रेस में उनको बताना चाह रहा हूँ कि वो नुमाइंदे बनने का छोड़े कौम के लिए कुछ बताएं। वो छोड़कर कौम के लिए आए बताए, दो दिन बैठे काम करे, पैसे बांटे, वोट ले लिए चले जाने का नहीं है। और जयचंद्रा साहब को गए बार इन्होंने, हमारे मुसलमानों ने हमारी जनता दल पार्टी को कम वोट दिया, बावजूद भी हमारे सत्यनारायण साहब जीते हैं। इस बार इतने गए बार जितने वोट दी थी उससे 10 गुना ज़्यादा इस बार हमारी पार्टी को वोट देगी और ज़रूर ज़रूर हमारी जनता दल पार्टी को जिता के